आज हम लोग संडे है तो आज हम लोग सोचे कि आज 20 तारीख का संडे है तो सोचा आज चिकन बनाए। देखिए आज चिकन बना रहे हैं हम लोग। देखिए कितना सुंदर, अमेजिंग। लगभग 2.5 किलो चिकन लाए हैं और ये बनाया जा रहा है। देखिए कलर देखिए कितना अच्छा निखर के आया है इसमें, देख सकते हैं आप। ये कुछ ही देर में ये तैयार हो जाएगा, करीब 15 मिनट में। देख सकते हैं आप, ये लगभग कंप्लीट होने वाला है। देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है, कलर बहुत निखर के आया है। अगर आपको खाना और